नहीं जी, अस्सलाम वालेकुम। आज का मिशन है, हमने ये स्नो क्लियर करनी है यहाँ से सारी, और ये सारा एरिया साफ करना। नीचे चलते हैं, कपड़े पहनते हैं अपने, जैकेट वगैरह, शूज़ वगैरह, तो चलते हैं बाहर। तो अब हम रेडी हैं बाहर जाने के लिए, अब बाहर चलते हैं। देख लेंगे क्या हालात हैं। सबसे पहले तो हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, तो गाड़ी स्टार्ट करने के लिए हमने इसे खोला, गाड़ी में गए और गाड़ी में आ गए। अब गाड़ी स्टार्ट करते हैं, ऐसी गाड़ी स्टार्ट होती है। लें जी, टोयोटा ने कमाल कर दिया, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब इसका हीटर हम ऑन कर देते हैं फुल, फ्रंट और रियर पे। ठंड ज़्यादा है, हैट पहन ली है, अब ग्लव्स की बारी है, ग्लव्स भी पहन लिए। तो ग्लास ओपन करेंगे और बाहर जाएंगे, देखते हैं क्या हालात है। तो यहाँ पे कैमरा लगाएंगे, साथ इसको हम साफ करने की कोशिश करेंगे। एक तो थोड़ी सी होनी है, एक काफ़ी स्नो है, आपको दिखाता हूँ। ये देखें, तो ये देखें, और फाइनली जॉब डन। आई थिंक 1.5 घंटा लगा इसे साफ करने में, ऊपर से रह गई है वो ख्याल है। बाकी ये है कि साइड वॉक्स और अपने एरिया, सब नेबर के एरिया सब क्लीन अप हो गया।